कितना स्वादिष्ट बर्गर है। अरे ये क्या, ये बुड्ढा राजू तो काम करने में व्यस्त है। चलो चुपके से चलते हैं और इसने जो बाल में ड्रिंक का नक्शा छुपा रखा है उसे निकाल लेती हूँ। हाँ ये वही नक्शा है। अरे राजू मैं मार्केट जा रही हूँ तो तुम घर का ख्याल रखना। चलो अब जल्दी से राजू के पास पार्टी का झूठा मैसेज भेज देती हूँ जिससे वह घर के बाहर चला जाए। अरे ये क्या, ये तो मुकेश ने पार्टी के लिए मैसेज भेजा है। चलो जल्दी से मैं पार्टी के लिए भाग जाता हूँ। चलो ये बुड्ढा राजू तो घर के बाहर चला गया। चलो अभी नक्शे की मदद से सभी ड्रिंक्स को एक एक करके इकट्ठा कर लेती हूँ। इस नक्शे के हिसाब से राजू ने ड्रिंक्स को इस नकली अंडों के अंदर छुपा कर रखा है। चलो इन अंडों से एक एक करके सभी ड्रिंक्स को बाहर निकाल लेती हूँ। नेक्स्ट पार्ट देखने के लिए वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब कर देना।